आया है कल्लू। कल्लू, तुमने मेरा मोबाइल छुपा लिया। दो, क्या बात है? क्यों लोटपोट लगाए हो? बोलो बोलो। चाय पियोगे? शाम की चाय? प्यार करवाना है? बोलो। मसाज कराने आए हो? मसाज करवाएगा कल्लू। कल्लू को मसाज बहुत पसंद है। देखो भाई, देखो इनकी मसाज देखो, ऐसे कराते हैं इंसान बन के। हाँ भाई हाँ, मज़ेदार हैं ये। उनको रोज़ मसाज चाहिए। छींक आ गई, छींक आ गई। ठंडा गर्म हो रहा है फिर। हाँ। क्या बात है? ठंडा गर्म हो रहा है। आज तो तुम जो है बिस्तर छोड़ के नीचे लेटे थे। हाँ, रोज़ तो तुम बिस्तर पे सो रहे थे, आज नीचे क्यों लेट गए? गर्मी बढ़ गई है क्या? बोलो। गर्म लगने लगी अब? फर्श अच्छा लगने लगा ठंडा ठंडा? बोलो।